क्या आप चाहते हैं कि आपकी चाय का स्वाद ट्रेन स्टेशन की कुल्हड़ चाय जैसा हो? यहाँ बताया गया है कि आपको वह जादू कैसे मिलेगा। 1 कप पानी उबालें, कद्दूकस किया हुआ अदरक, 2 कुटी हुई इलायची, 1 चम्मच चीनी डालें, इसे 1 मिनट के लिए उबलने दें। अब 1 चम्मच स्ट्रॉन्ग चाय की पत्ती डालें, रंग गहरा होने दें। आधा कप दूध डालें। जब तक यह रिच और एरोमेटिक ना हो जाए, इसे धीमी आंच पर पकाएं। इस बीच अपनी मिट्टी की कुल्हड़ को आंच पर गर्म करें, बस कुछ सेकंड के लिए। चाय को सीधे गर्म कुल्हड़ में डालें। वह सिजल, वही सीक्रेट स्मोकी फ्लेवर है। पिएं और आनंद लें, देसी स्टाइल।